अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं दोस्तों, आप ठीक हैं? आज हम फार्म पर बैठे हुए हैं और हमारे साथ मुख्तलिफ जो कराची के हमारे दोस्त हैं, फार्मर हैं, गोट फार्मर वो आए हुए हैं। तो डिस्कशन है और मुख्तलिफ जो यूट्यूब चैनल्स भी चला रहे हैं और फेसबुक पर पेजेस भी चला रहे हैं। हमारी कोशिश होती है कि हम नॉलेज वाली वीडियोस बनाएं और जो भी हमारे पास नॉलेज है वो शेयर करें लोगों तक। तो हमारे साथ आज मौजूद हैं अब्दुल कादिर भाई। अस्सलाम वालेकुम। अब्दुल कादिर गोट फार्म थे और उमर भाई, उमर हुसैन फार्म। अस्सलाम वालेकुम। और ये हमारे ताहा भाई हैं, कराची बकरा शो के नाम से इनका पेज है। तो मुख्तलिफ पेजेस हैं इनके और जो चैनल्स हैं वो चला रहे हैं। तो आज इनसे और मैं अपनी ज़ाती तौर पर बताऊँगा क्या हमें परेशानियाँ होती हैं या क्या हमें आसानियाँ होती हैं, क्या मसले मसाइल हैं, क्या बातें जो हम आपसे शेयर करना चाहते हैं। सबसे पहले मैं आऊँगा कादिर भाई के पास। अस्सलाम वालेकुम कादिर भाई। वालेकुम सलाम। कादिर भाई कैसे हैं आप, ठीक हैं? अल्लाह का करम अली भाई। कादिर भाई बताएं आप गोट फार्मिंग के हवाले से कि शहर के अंदर गोट फार्मिंग में क्या मुश्किलात हैं आपको, क्या बातें हैं जो आप दोस्तों से शेयर करना चाहेंगे? सबसे पहले तो गोट फार्मिंग के लिए सबसे जो पहली जगह होती है, वो पहली जो चीज़ होती है वो जगह होती है कि आपने जगह जो है वो डिसाइड करनी है किस जगह में गोट फार्मिंग करनी है। अगर आपने शहर के अंदर करनी है, शहर से बाहर करनी है। अगर आप शहर से बाहर करते हैं तो शहर के बाहर ये होता है कि आपको ये अंदेशा रहता है कि हमारे जानवर दूर हैं, उसकी केयर नहीं होती, चोरी होने का अंदेशा होता है। और अगर आप शहर के अंदर कर रहे हैं तो शहर के अंदर ये होता है कि आप जानवर इजीली पाल सकते हैं और केयर भी होती है और आप देखभाल भी कर सकते हैं। लेकिन उसकी जो कॉस्ट होती है ना, जो जानवर की जो खाने पीने की और उसकी देखभाल की कॉस्ट, वो जो है बढ़ जाती है, जिससे एक्सपेंसेस जो है वो थोड़े बढ़ जाते हैं शहर के अंदर। क्योंकि यहाँ अली भाई का कचरा जो फेंकने का जो सबसे बड़ा मसला है कि शहर के अंदर आप कचरा यहाँ नहीं फेंक सकते। ये बिल्कुल कादिर भाई आप सही बोल रहे हैं। सफाई करना और कचरे को ठिकाने लगाना ये एक बड़ा मसला है। गाँव में तो जो इनकी खाद है वो आप समझेंगे काम की है और हमारे लिए एक कचरा और एक मुसीबत है। यहाँ ये होता है मगर मोहल्ले में कहीं कचरा फेंकेंगे तो मोहल्ले वाला देख के आ जाएगा, जी बकरी की मेंढड़ियाँ हैं तो ये यहीं से आई होंगी कि आप यहाँ कचरा फेंक रहे हैं, गंद फेंक रहे हैं। और कचरा थोड़ा नहीं होता। अगर आपके पास 8-10 बकरियाँ हैं, डेली का आप बोरा भर के कचरा निकालेंगे, उस कचरे को डेली आपने ठिकाने लगाना है। ये एक बड़ी परेशानी है। गांव देहातों में ऐसा मसला नहीं है बिल्कुल। बाकी जो उमर भाई भी हमारे बैठे हैं, उमर भाई बताएंगे क्या। उमर भाई तो छत पर शौक कर रहे हैं, तो उमर भाई से आप पूछें। उमर भाई के पास भी यकीनन यही मसला आता है। बिल्कुल मेरे साथ ये मसला आता है। मैंने तो डेली वेजेस पे एक बंदा रखा हुआ है जो रोज़ मैं सफाई करता हूँ मैं खुद, और एक बोरे में जमा करके तो वो रात को उतरवा देता हूँ। तो फिर उसको अपनी बाइक पे रख के उसका ये डेली का रूटीन है। सफाई तो रोज़ाना ही करते हैं, उसको और जमा कर लेंगे और आगे फिर मसले मसाइल, ये तो एक सबसे बड़ा प्रॉब्लम है। मगर इसके साथ साथ जो सबसे बड़ा मैं देख रहा हूँ ना मसला जो है लोगों के साथ जो बेचारे पाल भी रहे हैं। अब जैसे कल मैं एक जगह पे गया तो उन्होंने बोला यार मैंने फ़लाना एक डॉक्टर को फ़ोन किया और मुझे अपने बकरों के ना सींग कटवाने। तो मैंने बोला कटवा लेते उससे। तो उसने मुझे बोला यार वो कह रहा है सींग काटने के मैं 3000 रुपये लूँगा। तो मैंने बोला सींग काट रहा है, बकरा काट रहा है भाई, बकरे काटने के इतने पैसे नहीं है। तो वो बड़ा मेरे को होगा ये चीज़ें बहुत, हाँ मैंने सबसे बोला बड़ा इसमें जो तो कोई ऐसी मसला नहीं है डॉक्टर का वो इशू जी है। बिल्कुल। तो डॉक्टर वो उसको नहीं- गलत बोल रहा है वो नहीं पता, वो मैं उसको पता नहीं कि संगे मरमर करूंगा और वो कान। मैंने बोला भाई ऐसी कोई बात नहीं है, नॉर्मल पैसे आप प्याला पे बराबर वाली दुकान पे जाएं और उनको बोलें उनको 200-300 रुपये दें तो वो आपको काट के दे देगा और साथ में आपको खुर भी बना के देगा। तो लोगों उनको पता ही नहीं बेचारों को, इतने अरसे से वो बकरे पाल रहे हैं। बोला यार वो हमसे बोल रहा है अच्छा फाइनल 2000 कर लूँगा, 2000 खाली सींग काटने के लिए। अब लोगों को बेवकूफ़ बना रहे हैं ऐसी ये सब चीज़ें। तो कोशिश ये करें लोगों के पास अपनी इन्फॉर्मेशन में आपको बढ़ाने के लिए कह रहा हूँ। ये 200-300 रुपये में 500 रुपये में भी VIP काम हो जाता है। खुर भी बना के चले जाएगा, सींग भी काट के बना के जाएगा और बंदा शरीफ ढूंढे आप। लेकिन मेरा कहना ये है कि ये सारी चीज़ें जो है ना आपको खुद सीखनी चाहिए। जब आपको शौक़ है तो आप ये सारी चीज़ें देखें। शौक़ में कहते हैं कि इंसान कुछ भी कर लेता है, लेकिन आपको ये छोटी छोटी चीज़ें जो है इंसान, मैंने देखा कराची में शौक़ तो करते हैं लड़के, लेकिन वो जब बकरी के खुर काटते हैं शर्म महसूस करते हैं। मगर कादिर भाई मैं आपकी बात पे बिल्कुल सही कह रहा हूँ, शौक है तो खुद करना चाहिए। मगर मैं ये चीज़ भी देख रहा हूँ कि यहाँ पे लोगों को ज़्यादातर ये है कि मार्केट में जो लोग आ रहे हैं ना वो कह रहे हैं हम इससे बहुत बड़ा कारोबार कर लें।
सही है, हम इतने की बकरी ले लेंगे, ऐसे बच्चे हो जाएंगे, हम इस तरह का बेच देंगे, वो पिलाओ वो बना लेते हैं और एंड में जाके और लोग उनको बेचने वाले जो जिनसे वो खरीद रहे हैं उनको वो पूरा एक साइड प्लान बना के दे देते हैं, उनको ख्वाब दिखा देते हैं। ऐसा कुछ भी नहीं है जी, वो शेख चिल्ली वाली सोच हाँ, कर लेते ऐसा हैं कुछ कि भी नहीं है, ये एक शौक है। और जब तक ये शौक ना हो तो मैं कहूँगा आप बकरी क्या आप घर के अंदर जो है ना चूजा भी ना पालें। सही सही, ये जबरदस्त। सारी चीज़ें जो है इंसान को खुद सीखनी चाहिए, खुर काटना, बाल काटना, सींग काटना। बाकी मेरे हिसाब से अगर देखा जाए तो ये सिर्फ शौक की हद तक सही है। जी जी बिल्कुल शहर के अंदर अगर हम रह रहे हैं तो ये हम बिजनेस नहीं कर सकते यहाँ पे, क्योंकि ना हमारे पास इतना ज़्यादा स्पेस होता है, सही है। और हमें यहाँ पे दाना वगैरह भी और ज़्यादा कॉस्टली पड़ता है, क्योंकि हमें खुद लाना पड़ता है, वहाँ तो उनका हिसाब किताब दूसरा होता है। तो यहाँ पे तकरीबन लॉस ही है। आप यहाँ पे बैठ के बिजनेस नहीं कर सकते लाइव स्टॉक में, आपने अपने शौक की हद तक ही रखना है यहाँ पे। ये शौक, क्योंकि यहाँ बहुत शौक महंगा पड़ता है इसको पालना, फिर इसको आप जैसे सींग काटने का मेरे भाई ने बोला कि इतने पैसे मांग रहा है, तो ये चीज़ें जब खुद आएंगी तो एक तो कॉस्ट में बड़ा फ़र्क पड़ेगा, और जो डॉक्टर जो हैं यहाँ अवेलेबल नहीं होते, डॉक्टर को कॉल करो अभी आ रहे हैं, सुबह आ रहे हैं, शाम आ रहे हैं। सर का तो ये देखा कि पानी का इंजेक्शन लगा देते हैं, बिल्कुल तो सही, बिल्कुल सही। उसके जो है पैसे ले लेते हैं, 500 दे दो, 200 दे दो। सब दोस्तों से यही दरख्वास्त है कि ये जो काम है ना ये आप खुद सीखें। जो दवा है वो लगाना, इंजेक्शन लगाना, दवा पिलाना, डिवॉर्मिंग करना, स्किन का इंजेक्शन है, सारी चीज़ें आप खुद सीखें, ताकि आप किसी के मोहताज ना हो, आप हमारे भी मोहताज ना हो। आप खुद से करें, खुद वक्त के सीखें। साथ साथ जब शौक में आते हैं तो वक्त के साथ साथ सारी चीज़ें धीरे धीरे सीख जाते हैं। थोड़ी सी मेहनत लगती है, थोड़ा सा हौसला चाहिए होता है इस काम में, तो बाकी हो जाता है। हमें भी कुछ नहीं आता था, हम इंजेक्शन वगैरह हमें खुद बनाना कुछ ही नहीं आता था, लेकिन हमने कोशिश करी और अल्लाह का शुक्र है हम सारे काम तकरीबन कर लेते हैं। देखें, एक सबसे बड़ी बात मैं आपको बताऊं, जब आदमी शौक कर रहा होता है ना, चाहे वो पहले दिन का कर रहा हो या उसका 10 साल का तजुर्बा हो, जब उसका इंटरेस्ट है ना तो जानवर उसको खुद अपने अपने वक्फे से ना, जानवर ऐसी ऐसी चीज़ें उसके सामने ला रहा होता है, वो वक्फे से ना वो सब चीज़ें सीख रहा होता है। लेकिन वो जानवर implement खुद करेगा नहीं तो नहीं, जानवर खुद बता रहा होता है। अगर उसको शौक नहीं है तो वो इग्नोर कर देगा, अगर उसको शौक है तो वो बोलेगा उसको इस दफ़ा ऐसा हुआ था, अब मैं वही दोबारा रिपीट करता हूँ चीज़। तो ये इंटरेस्ट की बात है, जिसको इंटरेस्ट नहीं होगा वो कुछ भी उमैर नहीं भाई कर की सकता। बात से मैं बिल्कुल एग्री करता हूँ। देखें, चीज़ों को सीखें, उन पर तवज्जो दें, लापरवाही ना करें, जानवर का भी ख्याल रखें। जब तक आपके अंदर इंटरेस्ट नहीं पैदा होगा तो वो कहते हैं ना, लकीर का फ़कीर बन जाएंगे आप। एक लकीर है, वो तो आपको ये पता है कि ये लकीर यहाँ लगी हुई है, लेकिन आपको ये नहीं पता इस लकीर का मकसद क्या है। आप लकीर के फ़कीर ना बने, चीज़ों को देखें, सीखें। यूट्यूब, फेसबुक, बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं। आपको कोई भी काम करना है, आपको यूट्यूब से वीडियोस की रहनुमाई मिल जाएगी, तो आप वो देखें। अच्छा, तो हम बात कर रहे थे कि किसी भी चीज़ के हवाले से आपको नॉलेज चाहिए तो यूट्यूब पर भी बहुत से अच्छे जो चैनल्स हैं जिन पर आप जाकर सर्च कर सकते हैं, वीडियोस देख के चीज़ों को सोच सकते हैं कि इस बारे में किस काम को किस तरीके से आपने अंजाम देना है। इंजेक्शन लगाना है तो किस जगह लगाना है आपने, और किस तरह से लगाना है, और जानवर की जो हूफ ट्रिमिंग है वो किस तरीके से करनी है। यानी कि ईच एंड एवरीथिंग आप जो चीज़ सर्च करेंगे, आपको सर्च करने का तरीका होना चाहिए, आपको मिल जाएगा। और आप एक चीज़ का ये ख्याल रखें कि फेसबुक पे भी वो नीम हकीम खतरा जान जो है वो बहुत सारे हैं। बंदा देख के, वहाँ तो हर बंदा डॉक्टर बना हुआ होता है, बंदा देख कर उसके मशवरे पर अमल किया करें। अगर आपको लगता है कि एक बंदे को आप जानते हैं कि वो बंदा एक्सपीरियंस है और अच्छे मशवरे देता है, तो आप देखें, उस पर अमल करें। ऐसा नहीं कि कोई भी कुछ भी मशवरा दें और आप अपने जानवर से हाथ धो बैठें। तो बिल्कुल सही बात है इस अली भाई, तरीके ये से- बात आपने बिल्कुल सही करी कि उसको भी बाकायदा आप देख लें उसको ये मसला है भी या नहीं, या वो जो कह रहा है लोग फिर उसकी बातों में आके बेचारों ने जानवर ही मार दिया। क्योंकि बहुत सारे लोग जो हैं अपनी वीडियोस के व्यूज़ बढ़ाने के चक्कर में भी करते हैं, वीडियोस बना देते हैं, हालांकि उनके पास खुद के पास मुर्गी भी नहीं होती, और मशवरे जो है वो पूरे फार्म के दे रहे होते हैं। इसी तरह जो है हमारी जो मज़ीद वीडियोस देखने के लिए हमारे पेज पे आप जा सकते हैं, जो हमारा पेज है और जो हमारा यूट्यूब चैनल है आप उसको भी देख सकते हैं, क्योंकि उसके ऊपर हमारी कोशिश ये होती है कि हम आपको महंगा जानवर नहीं दिखाएं आपको, बल्कि जो बीमारी है उसके मुतालिक हम जो है वीडियोस अपलोड करें, और जो वीडियोस अपलोड करते हैं उसको आप देखें, इंशाल्लाह आपको भी फ़ायदा होगा। बिल्कुल। आपके अगर कोई दोस्तों और को भी फ़ायदा होगा। कोई दूसरा सवाल हो, कुछ भी पूछना हो, आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। आप फेसबुक पे, हमारे पेजेस पे, हमारे ग्रुप्स पे आप सवाल कर सकते हो।
और यूट्यूब पे भी आप कमेंट में पूछ सकते हो। आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया। और जो हमारी नाकिस नॉलेज थी हमने आपसे शेयर की। हम भी बिल्कुल गलत हो सकते हैं, हम भी कोई बिल्कुल अकल कुल नहीं है। जितनी हमारे पास नॉलेज थी, जो हमारा एक्सपीरियंस था, हमने आपसे शेयर किया। अगर हमारी कोई गलती हो तो आप हमारी इस्लाह भी कर सकते हैं कमेंट सेक्शन में। और इसके अलावा कोई नॉलेज चाहते हो तो कमेंट सेक्शन में आप रब्ता करें, तो इंशाल्लाह आपको जवाब दिया जाएगा। अपना बहुत ख्याल रखें और हमारी वीडियोस को भी शेयर करें। अल्लाह हाफ़िज़। अस्सलाम वालेकुम। अल्लाह हाफ़िज़। अपना ख्याल रखिए। अल्लाह हाफ़िज़।